क्या नाम है आपका? बोल सर। कहाँ से आए हैं? सिवान से 20 किलोमीटर दूरी से। सिवान ओके, कैसे जानकारी हुआ मेरे बारे में? यूट्यूब से थे। ओके, क्या क्या दिक्कत था आपको? कमर में जकड़न था, कुर्सी पर बैठने के बाद से उठने में पीठ देर तक जाके सीधा होता था। ओके, तो ठीक है ये। और क्या दिक्कत था? कंधा के नीचे वजन सा रहता था, जकड़न रहता था। आपका HLA-B27 पॉजिटिव भी है। जी यूरिक एसिड बहुत ज्यादा बढ़ा हुआ रहता जी। था, है ना? अभी आपका यहाँ 3 दिन ट्रीटमेंट हुआ, आज चौथा दिन है। चौथा ओके, तो 4 दिन इलाज के बाद आप कैसा लग रहा है? आप कैसा फील कर ठीक रहे हैं? है। कमर दर्द, गर्दन सब कैसा है? हल्का है, जकड़न रहता था, हल्का है सब। सब ठीक है? चलिए, तो क्या कहना चाहेंगे आप लोगों को? क्या जो ऐसे मरीज हैं आपसे संपर्क करे, यहाँ आके ट्रीटमेंट कराए, अच्छा फायदा होगा, लाभ होगा। हम भी बहुत परेशान थे 3 साल। 3 साल से परेशान थे, 3 साल से परेशान। अभी तो ठीक है? अभी फिलहाल में बहुत ठीक है। ओके, धन्यवाद।